हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? सर्दी खांसी के लिए मैं ये दवा बता रही हूँ। ये बादाम है, ये अदरक है, ये तुलसी का पत्ता है, ये उजला मरीच है, ये शहद है। फिर मैं इसको कूट पीस करके बताती हूँ कैसे खाना चाहिए। उजला मरीच और ये बादाम एक साथ कूट लिया, अदरक तुलसी एक साथ कूट लिया और शहद है। कुछ और शहद इस पे मैं डाल रही हूँ। मैं इसको मिलाऊंगी। इसको मिलाऊंगी। ये बड़ों के लिए 1 चम्मच, बड़ों के लिए 1 चम्मच और छोटे बच्चों के लिए ये आधा चम्मच खिलाएं। सर्दी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाए।